अस्सलाम वालेकुम, डॉक्टर अहमद शान हियर। आज 13 सितंबर है और मैं जैसे कि आप लोगों को पता है कि वीडियोस वगैरह तो बनाता रहता हूँ डिफरेंट चीज़ों के बारे में, लेकिन हमारी अब फ्लड ड्यूटी लगी है यहाँ पे बलूचिस्तान के एरिया में। और हम लोगों की एक टीम है जो भावलपुर से यहाँ पे मूव की है। हम इस टाइम सक्कर रीजन में स्टे किया हुआ है यहाँ पे। तो कल हमारी 4 टीमें होंगी। एक टीम सिब्बी में जाएगी, एक झलमक्सी में, और तीसरी टीम जो है वो नज़ीराबाद में रुकेगी जिसका मेंबर मैं हूँ, और चौथी टीम जो है वो जाफराबाद में जाएगी। ये सारी जो एरियाज़ हैं ये बलूचिस्तान में आते हैं। खैर रास्ते में हम जब आ रहे थे तो रोड के ऊपर भी हमने देखा कि भाई लोग जो है ना वो रोड्स के ऊपर अपने मवेशी, अपना साजो सामान जो ज़रूरी है, लेकिन वो रोड के ऊपर चारपाइयों के ऊपर लेटे हुए और बेसुरो सामानी का आलम है। ये खैर काफ़ी ज़्यादा एक तशवीशनाक सूरत हाल है। अभी भी लोगों का सैलाब की वजह से जितना भी नुकसान होगा उसकी तलाफ़ी करना तो मुमकिन नहीं है, लेकिन जब अपनी आंखों से ये सारी चीज़ें देखी हैं तो आपको एहसास होता है कि लोग यहाँ पे बहुत ज़्यादा मुश्किल में हैं। तो आप लोगों से भी अपील है कि जितनी हो सके उनकी मदद ज़रूर करें। और सुबह हमने अपना एक जो डिफरेंट टीम्स मैंने आपको 4 बताई हैं जो अपने अपने रिस्पेक्टिव एरिया से मूव करेंगी, वहाँ पे जाके वो लोग फ्लड रिलीफ कैंप लगाएंगे। उसमें हम मेडिसिन वगैरह देंगे लोगों को, जिनको जो जो उनकी डिज़ीज़ है उनके अकॉर्डिंग उनको ट्रीट किया जाएगा। यहाँ पे बताया गया हमें कि मोबाइल हेल्थ यूनिट दिए जाएंगे। उसके अंदर आपको प्रॉपर एक अल्ट्रासाउंड रूम है, एक्सरे रूम है, और एक डॉक्टर्स पेशेंट एग्जामिनिंग रूम है। तो बहुत अच्छा प्रॉपरली सिस्टम ऑर्गेनाइज़ किया गया है, जिसका मकसद ये है कि फ़्लड से जो फैक्ट्रीज़ हैं उनको जितनी हो सके उनकी हेल्प की जाए, और जो लोग बीमार हैं उनको मेडिसिन वगैरह दी जाए, प्रॉपरली उनकी टेकअप किया जाए। तो अब हमारा आज का स्टे सक्खर में है। सुबह इंशाल्लाह हमने अर्ली यहाँ से मूव करना है और जाके इस काम को स्टार्ट कर देना है इंशाल्लाह। तो आप लोगों से भी दुआओं की ज़रूरत है, क्योंकि जितनी भी जो वीडियोज़ हैं वो हमारी जो एक टीम है वो पहले से ही वहाँ पे पहुँची हुई है। उनमें एडमिन के लोग ज़्यादा हैं, उन्होंने वहाँ पे जो जो भी ज़रूरी इंतज़ाम थे वो मुकम्मल कर लिए हैं। लेकिन उनकी तरफ से जो भी वीडियोज़ वगैरह आ रही हैं उनके अंदर ये शो हो रहा है, वो भी मैं आपको इसमें लगाऊंगा, इसके अंदर और शेयर करूंगा। लेकिन ये कि जिन रोड्स के ऊपर वो मूव कर रहे हैं वो पूरी तरह से पानी में डूबी हुई हैं। तो काफ़ी एक डेंजरस टास्क है जो दिया गया है, लेकिन इसमें सब लोगों की दुआओं की ज़रूरत ज़रूर होगी। और सब लोग यहाँ पे हमारी टीम कोई 48 डॉक्टर्स आए हैं। लाहौर से एक टीम आई है जिसमें अराउंड 20 मेंबर्स आए हैं जो मोस्टली डॉक्टर्स हैं। तो यहाँ से हमने मिलके एक टीम बनाई है जो यहाँ से आगे सक्कर में, तो मैंने आपको बता दिया हम स्टे कर रहे हैं, लेकिन सुबह आगे रिस्पेक्टिव अपने उनको एरियाज़ अलॉट हो गए हैं, वहाँ पे हम जाएंगे और हम अपने साथ कुछ मेडिसिन वगैरह भी लेके आए हैं, वो भी उनको प्रोवाइड करेंगे। और जो हमसे हो सकती है, एक उनकी हेल्प हो सकती है, उनकी मॉरल सपोर्ट हो सकती है, उनके लिए एक गेस्चर ऑफ लव एंड केयर लेके आए हैं, वो इंशाल्लाह हम उसको पूरा करेंगे। तो आप लोगों से भी दरख्वास्त है कि दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा कि हम अपनी पूरी हिफाजत के साथ, अपनी पूरी एनर्जी के साथ ये जो मिशन लेके आए हैं उसको पूरा कर सकें। और पूरी एक टीम एफर्ट है जो कि हम उसको एग्जर्ट करेंगे। बाकी मोस्टली जो हमें फ़ीडबैक मिला है वो यहाँ पे एंटेरिक फ़ीवर, मलेरिया और जो नमूनिया है, इस तरह के केसेस हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा प्रेवलेंट है। उसकी रीज़न यही है कि पानी के अंदर जब पानी एक जगह पे ख़ास जगह पे खड़ा रहता है ख़ास हद तक, एक ख़ास वक्त के लिए, तो उसमें मुख्तलिफ़ तरह के जरासीम और बीमारियाँ पैदा होना शुरू हो जाती हैं। और लोगों को रास्ते में हमने देखा है तो वो बिल्कुल जो मुझे बहुत तशवीशनाक बात भी लगी कि रोड के ऊपर अपना कीमती सामान, अपने मवेशी जानवर वगैरह जो कि उनकी जो उनकी लिविंग के लिए उनका गुजारा उन्हीं पर हो रहा है, तो वो उनको बिल्कुल रोड के एजेस पे लेके आए हुए हैं। और जब मैंने नज़र दौड़ा के देखी तो हर तरफ पानी है, जो कि एक बहुत मिज़रेबल कंडीशन बनी हुई है। तो अल्लाह ताला से भी दुआ है कि हम यहाँ पे आए हैं, पूरी एफ़र्ट्स के साथ हम इस मिशन को पूरा कर सकें। और सुबह बाकी मैं आप लोगों को ये भी दिखाऊंगा कि लोग किस तरह किस मिजरी में यहाँ पे हैं। तो सबसे दुआओं की भी अपील है, और आप लोगों से नेक तमन्नाओं की अपील है कि जितना हो सकेगा हम यहाँ पे कोशिश करेंगे कि सर्व कर सकें। तो हमारे लिए दुआ ज़रूर कीजिएगा। डॉक्टर अहमद शान हियर, साइनिंग आउट। थैंक यू।